निष्पत्ति नहीं आमको तो हस लगुच कफ सिरपटा गोटे डॉक्टर प्रेस्क्रिप्शन दरकार आज जहाँ को जन ठंडा होची से गोटे औषध दुकान कफ सिरपटा आनी खाऊँ हाँ जोटा असुविधा था पेडियाट्रिक कफ सिरप ताकू तो आम 6 मास तलू बंद कर देचु पेडियाट्रिक सिरप बिक्री हेनी निहाती डॉक्टर इमरजेंसी थे डॉक्टर प्रेस्क्रिप्शन बिक्री हम किंतु कफ सिरपटा कले ओटीसी से आज पर्यटन ओटीसी था तो ओटीसी रू काढ़ी बर्तमान कहले प्रेस्क्रिप्शन आमर कौन अच्छे आम कहीदेबू कलठू जे कहीं बिकबनी आ कौन अच्छी बिजनेस किसी परसेंट आमर लॉस हम जोटा को धरत आम दुकान करमको सरकार नियम लागू कर जो मैंने ऑनलाइन ऊपर कौन नियम अच्छी जार कपसर दरकार हम से ऑनलाइन मगे खाइबे आम दुकान किणवे आ कौन अच्छी आम करदेबू सरकार नियम कला आम करदेबू कौन किसी ऑनलाइन तो सब मेडिसिन बिना प्रेस्क्रिप्शन मिलूँ आप मोबाइल गोटे धरतु आप्रे ऑर्डर करूँ घंटे 2 घंटा पर आपको मेडिसिन आसो जो द्वारा कि प्रेस्क्रिप्शन किसी दरकार नहीं ना यहाँ जो सरकार जो निष्पत्ति ने केते हार्प हम आप भावुँ आ बिना प्रेस्क्रिप्शन जहाँ थंडाटी हम से डाक्तर पाक जा पड़े हाँ डाक्तर पाक जीव धरतु कफ सिरप दाम थी 100 टका डाक्तर नब 200 टका प्रेस्क्रिप्शन देवाई किए जीव डाक्तर पाक आ डाक्तर थंडा कफ कई डाक्तर पाक जाती आप जानते थंडा ज्वर किए डाक्तर पाक जाए औषध दुकान पाखु औषध आनी लोक लोक निजे निजे खाती आ बर्तमान आम से बंद करदेबू देखा माने पदक्षेप नहीं सरकार ना प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करहब आज्ञा शुणु प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट हम कहीं हेनी आम रखनी कहीं ड्रग इन्स्पेक्टर आसो कह केतरा किଣିଥିଲ केतरा बिकिल कौ प्रेस्क्रिप्शन बिकिल डॉक्टर प्रेस्क्रिप्शन को जीरोस कर रख एत धंदा किए कर आम बिकबनी काम सरला लोक जो किणवे किणवे आ कौन कर मु तो बुझीपारनी आम चिंता बाहर कहीं ये पदक्षेप निला कफ सिरपटा को धीरे धीरे सरकार ओटीसी कर देते जोटा प्रेस्क्रिप्शन दरकार पड़ूला पुणी ये सरकार ताकू बर्तमान कहले ना ये प्रेस्क्रिप्शन मेडिसिन प्रेस्क्रिप्शन बिक्री हम आ कौन अच्छे ना ना साधारण कफ सिरप निशा हुए से कोडिन कफ बेस्ट कफ सिरप कोडिन बेस्ट सिरप ओडिशा रे आम बंद करिया 15 वर्ष हो गलानी आपड़ देखिए बजार में गोटे कोडिन बेस्ट कफ सिरप कौटी मिलनी आप एक्साइज डिपार्टमेंट कौटी कौटी चोरारे बिक्री होची धरुचंती ना कौन औषध दुकान कोडिन कफ सिरप बिक्री बंद अच्छी टोटाली तेणु कफ सिरप खाई क्या निशा हम तार किसी कारण ना किसी कारण ना।